सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं कलाचाँद उस्ताद। आज जो वीडियो आप लोगों को देने वाला हूँ वो वीडियो है सर्दी खांसी, गले का दर्द, जुखाम जो है ठीक हो जाएगा। साथ में आपका बुखार भी ठीक हो जाएगा। आपके गले के खराबी जो है वो भी ठीक हो जाएगा। साथ में आपका शरीर का जो पॉइजन है वो भी अच्छा हो जाएगा। आपका पेट भी ठीक रहेगा। आपका खून का नियंत्रण भी ठीक रहेगा। आपका हजम किया जो है वो भी ठीक रहेगा। बहुत ही अच्छा एक रेमेडी, 3 चीज़ मिला के कीजिएगा तो आपको बहुत ही फ़ायदा देगा। सर्दी खांसी और एकदम ठंडा का टाइम में तो और भी अच्छा काम करेगा। आप अगर ये कर सकते हैं और एकदम घरेलू उपाय से ये होगा, कहीं आपको दौड़ना नहीं पड़ेगा इस चीज़ के लिए। और इसे आप खुद बना के पीजिए। लेकिन हाँ, याद रखिए, जिस इंसान का शुगर है वो मत पिए। शुगर वाला इंसान के लिए नहीं है, उसके लिए दूसरा कुछ दिया हुआ है मेरे चैनल में, जाइए वहाँ देखिए, देख के वहाँ से आप कर सकते हैं। ये किसी भी उम्र का लोग ले सकता है। 16 से 18 से अब उम्र जितना ऊंचा हो कोई असुविधा नहीं है, ले सकता है। और ख़ास करके तो ठंडी में एकदम उसको हीट रखेगा, उसका शरीर को अच्छा रखेगा। वायरस जैसे बीमारी से, साइनस जो होता है, साइनस भी एक अलग चीज़ है और वायरस एक अलग चीज़ है। इन चीज़ों से दूर रखेगा, आपको बहुत ही दूर रखेगा। और आप ये कीजिए, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, तो आपको करना क्या होगा? आपको करना होगा, एक कुआ जो लहसुन होता है, जो हम सब्जी तरकारी में यूज़ करते हैं, एक कुआ लहसुन हमको लेना है। 1 चम्मच मधु लेना है, यानी मधुमक्खी का मधु, हनी लेना है। और 5 पीस जो है गोलकी लेना है, यानी झाल, गोल मरीच जिसे कहा जाता है, वही लेना है 5 पीस। अब गोल मरीच का जो दाना है उसी को पीस के आपको पाउडर बना लेना है। और लहसुन जो है उसे भी आपको छोटा छोटा टुकड़ा कर लीजिए या उसे थीता कर लीजिए। 1 चम्मच मधु, और उन तीनों चीज़ों को आप सुबह खाली पेट उठ के पी लीजिए। देखिए, कुछ दिनों तक पीजिए, देखिए आपका शरीर में सर्दी बुखार जुखाम वायरस, कोई साइनस नहीं आएगा। उल्टा आपका खून भी फिल्टर होगा। आपका पेट का जो चर्बी है, शरीर का जो कोलेस्ट्रॉल है, वो भी आपका घट जाएगा। देखिएगा धीरे धीरे आपका शरीर जो है, देखिए एकदम दुबला पतला, एकदम फिट हो जाएंगे। और आपका जो हजम किया है वो भी अच्छा होगा, बढ़ेगा। आपका शरीर का जो बूस्ट एलिमेंट है वो भी बूस्ट करने लगेगा अच्छे से। आप कीजिए, ऐसे करते रहिए। और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं है, एकदम घरेलू उपाय से बना हुआ है। आप कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा इसमें। आपका शरीर का आधा से ज़्यादा बीमारी चला जाएगा, ये आप कर पाते हैं सुबह अगर आप। और उसका ठीक जब पीते हैं सुबह, आधा 1 घंटा बाद आप चाय नाश्ता पानी कीजिए। देखिए आपका शरीर एकदम अच्छा रहेगा और एकदम आप फिट रहेंगे। करके देखिए, 1 सप्ताह करने से ही आपको पता चल जाएगा। ये पूरा शरीर आपका गर्म रखेगा। आपका शरीर में किसी भी तरह का वायरस नहीं आएगा। और देखिए, साइनस भी नहीं रहेगा, पेट भी ठीक रहेगा, आपका खून का संचलन भी ठीक रहेगा। और देखिए, खून का जो प्रेशर अप डाउन होता है वो भी कंट्रोल में रहेगा। और ये करते हैं, लहसुन जो इसके अंदर है ये भी आपको बहुत फ़ायदा देगा। सर्दी खांसी से भी देगा और वायरस से भी देगा। और गुलकी जो है वो पॉइजन काटाता है शरीर का, जो विष यानी जहर जो है शरीर का, वो भी काट देता है ये। और मधु भी यही काम करता है। आप करिए ना, देखिए आपको 1 सप्ताह में पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, थोड़ा अपने आप में कंट्रोल कीजिएगा, शरीर थोड़ा गर्म रहेगा। ठीक है, तो करके देखिए, ये एकदम आयत प्रक्रिया है, आप कर सकते हैं। करके बहुत आप लाभवान होंगे।
ये बहुत ही मूल्यवान चीज़ है। आप कीजिए, देखिए आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, बहुत बहुत फ़ायदा, इतना फ़ायदा कि आप 1 सप्ताह करने से ही आपको पता चलेगा। लेकिन हाँ, याद रखें, जिसका शुगर है यानी डायबिटीज़, वो ये मधु मत ले। वो दूसरे किसी चीज़ के साथ, दूसरे किसी चीज़ आप ले सकते हैं, उसके साथ आप कर सकते हैं, या सब्जी में देके आप खा सकते हैं, या तो आप दूध में देके खा सकते हैं। लेकिन आप मधु जो है वो आप मत पीजिए। तो मेरे चैनल में जाइए, और भी वीडियो है तरह तरह का, आप देखिए, उनमें से लाभ उठाइए, अपना जीवन जो है सुखी बनाइए। आज के लिए इतना ही। मैं कालाचाँद उस्ताद, धन्यवाद।